सऊदी अरब में अचानक रेत का तूफान उमड़ आया जिसने लोगों को खौफजदा कर दिया। सऊदी शहर जेजान में मौसम ने अचानक करवट बदली और तेज हवाओं के साथ उड़ती रेत, धूल मिट्टी ने निजामे जिंदगी दरहम बरहम कर दिया। रेत के तूफान के बायस जहाजों की रवानगी और ट्रैफिक की रवानी बुरी तरह मुतासिर हुई। हवा में उड़ती रेत और मिट्टी के बायस कई अफराद को मुश्किलात का सामना करना पड़ा। रिपोर्ट के मुताबिक मौसम की खराब सूरत हाल की वजह से इंतजामिया की जानिब से लोगों को घरों से बाहर निकलते हुए एहतियात की ताकीद की गई। सऊदी अरब में अचानक रेत का तूफान उमड़ आया जिसने लोगों को खौफजदा कर दिया। सऊदी शहर जेजान में मौसम ने अचानक करवट बदली और तेज हवाओं के साथ उड़ती रेत, धूल मिट्टी ने निजामे जिंदगी दरहम बरहम कर दिया। रेत के तूफान के बायस जहाजों की रवानगी और ट्रैफिक की रवानी बुरी तरह मुतासिर हुई। हवा में उड़ती रेत और मिट्टी के बायस कई अफराद को मुश्किलात का सामना करना पड़ा। रिपोर्ट के मुताबिक मौसम की खराब सूरत हाल की वजह से इंतजामिया की जानिब से लोगों को घरों से बाहर निकलते हुए एहतियात की ताकीद की गई।